الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ورفعنا لك ذكرك صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. ناظرین اکرام, اے او ایک یو ٹی وی پر آپ پروگرام دیکھ رہے ہیں فضائل رمضان, جو آغاز رمضان سے انتہائے رمضان تک روزانہ اے او ایک یو ٹی وی پہ میرا اور آپ کا گفتگو کا سلسلہ ہے. الحمدللہ آج اس بزم محبت کی صدارت میرے شیخ کامل فرما رہے ہیں. اللہ کریم ہم سب کو رمضان کی برکات سے اور عبادات سے استفادہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ناظرین و حاضرین, آج 17 رمضان المبارک اسلامی تاریخ میں ایک بہت اہم اہمیت کا حامل ہے. آج کے دن کفر اور اسلام کے درمیان, حق اور باطل کے درمیان وہ مارکا ہوا جس نے کفر کے دل میں ہمیشہ کے لیے اسلام کا روب اور دبدبا ڈال دیا, اور آج کے دن یہ ثابت ہوا کہ کفر چاہے جتنی طاقت میں کیوں نہ ہو, باطل چاہے کتنی کثرت میں کیوں نہ ہو, باطل چاہے کتنی قوت میں کیوں نہ ہو, باطل چاہے کتنے اقتدار میں کیوں نہ ہو, حق کا پرچم لہرانے والا اکیلا بھی ہو تو حق غالب آتا ہے, حق غالب آتا ہے. آج کے دن یہ ثابت ہو گیا کہ حق کے آگے باطل قوت چاہے جتنی بھی مضبوط ہو ٹھہر نہیں سکتی. آج کا دن کفر و اسلام کے درمیان وہ مارکا ہوا کہ آج کے دن کو اللہ نے قرآن میں یوم الفرقان کہا کہ یہ فرق کر دینے والا دن ہے, یہ حق اور باطل کے درمیان فرق کرنے والا دن ہے, فرق کرنے والا دن ہے. جب کسی بھی غزوے کی بات آتی ہے, غزوہ بدر کی بات یا کسی بھی غزوہ, پہلا سوال ذہن میں یہ آتا ہے کہ آخر یہ غزوہ ہوا کیوں, اس کی ضرورت کیوں پیش آئی. تو آئیے پہلے میں غزوہ بدر کیوں ہوا یہ آپ کے آگے بیان کر دوں. جب حضور علیہ السلام نے اعلان نبوت فرمایا اور حضور علیہ السلام نے دعوت توحید دی, توحید کے بارے میں بتایا, اپنی رسالت کے بارے میں بتایا, تو لوگ جوگ در جوگ اسلام میں داخل ہونا شروع ہو گئے. حضور علیہ السلام کے ہاتھ پہ تیزی سے لوگوں نے جب اسلام قبول کرنا شروع کیا تو کفار مکہ کو یہ بات ہرگز پسند نہ آئی کہ حضور علیہ السلام نے اعلان نبوت فرمایا ہے, ان کے خداؤں کی نفی کی ہے کہ یہ سب جھوٹ ہے, ایک خدا ہے, ایک توحید کی طرح بلایا, ایک خدا ہے, بزرگ برتل خدا ہے, صرف اسی کی عبادت کرو, باقی سب کی عبادت کرنا شرک ہے اور باطل ہے. جب حضور علیہ السلام نے اللہ کی طرح بلایا ان کو ہرگز یہ بات پسند نہ آئی, انہوں نے حضور علیہ السلام کے لیے مشکلات پیدا کرنے کی کوشش کی. پھر اس کے باوجود جو در جو لوگ اسلام میں داخل ہو رہے ہیں, لوگ تیزی کے ساتھ حضور علیہ السلام کے ہاتھ پر اسلام قبول کر رہے ہیں, ان کو یہ بات ہرگز پسند نہ آئی. انہوں نے حضور علیہ السلام پر اور حضور علیہ السلام کے غلاموں پر ستم کے پہاڑ گرانا شروع کر دیے. کبھی رستے میں کانٹے بچھائے جاتے اور طائف کی وادی کے منظر بھی مسلمانوں کی آنکھوں کے آگے سے ہٹتے نہیں ہیں, مسلمان بھول نہیں سکتے. حضور علیہ السلام کے صحابہ کو اور صحابیات کو پکڑ کے شہید کرنا شروع کر دیا گیا, شہید کرنا شروع کر دیا گیا. شعب ابی طالب کی مشکلات بھی تاریخ کے اوراق پڑھنے والے اور احادیث پڑھنے والے جانتے ہیں. جب مشکلات انہوں نے حد سے زیادہ پیدا کر دی, یہی وجہ بنی حضور علیہ السلام کی مدینہ مکہ مکرمہ سے مدینہ منورہ کی جانب ہجرت کرنا. ایک تو انہوں نے ستم کے پہاڑ گرائے, ہجرت کے وقت بھی انہوں نے ظلم کی انتہا کر دی کہ صحابہ کے مال لوٹ لیے, صحابہ کے مال ان کو ساتھ نہیں لے جانے دیے, بلکہ کہا کہ جو جانا چاہتا ہے, جو حضور کے ساتھ گئے وہ تو اکیلے گئے, مال لے کے نہ گئے, کچھ مال لے گئے لیکن زیادہ مال پہ انہوں نے قبضہ کر لیا. اور بالخصوص بعد میں تو انہوں نے یہ اعلان کر دیا کہ جو وہاں جانا چاہتا ہے وہ یہ ذہن میں رہے, اس کی جائیداد پہ بھی ہم قبضہ کریں گے, اس کا گھر بھی ہم رکھیں گے, اس کا سارا مال ہم رکھ لیں گے, اور اگر پھر وہ واپس آتا ہے تو اس کو واپس نہیں ملے گا. یہ انہوں نے مسلمانوں کا سارا مال لوٹ لیا, مسلمانوں کے گھر تک لوٹ لیے, سارا مال لوٹ لیا. جب حضور علیہ السلام
मदीना मुनव्वरा पहुंचे और सहाबा भी मदीना मुनव्वरा हुजूर के साथ हिजरत करके आ गए। उन्होंने सहाबा का माल लूट लिया तो उन्होंने तजारती काफिला तैयार किया, एक तजारती काफिला तैयार किया और उसी माल से वो तजारती काफिला तैयार हुआ था जो मुसलमानों का लूटा गया था, जो मुसलमानों का लूटा गया था। और तारीख में मौजूद है कि इतना बड़ा तजारती काफिला था कि उससे बड़ा तजारती काफिला मक्का की तारीख में कभी मक्का से नहीं निकला था तजारत की खातिर। आता है कि उसमें मर्द तो मर्द है, औरतों ने भी उस तजारती काफिले में अपना माल डाला, औरतों ने भी उस तजारती काफिले में अपना हिस्सा डाला। और उसका मकसद क्या था? उसका मकसद यह था कि मुसलमानों के ही लूटे गए माल में अपना भी कुछ माल मलाया जाए, एक बड़ा तजारती काफिला तैयार किया जाए और इससे जितना मुनाफा होगा इससे इस्लाम को कमजोर किया जाए, इससे मुसलमानों के लिए मजीद मुश्किलात पैदा की जाए, इस्लाम को कमजोर किया जाए और अपने आप को मुसलमानों के मुकाबले में मजीद ताकतवर किया जाए ताकि मुसलमानों पे गालिब आ सके, ताकि मुसलमानों पे गालिब आ सके। जब उनके इस नापाक इरादे का हुजूर अलैहिस्सलाम को खबर हुई तो हुजूर अलैहिस्सलाम ने अपने सहाबा से इरशाद फरमाया कि क्यों ना हम उस काफिले का ताकुब करें, उसमें हमारा ही लूटा गया माल है, हम अपना माल वापस हासिल कर लें। वो काफिला अबू सुफियान की कयादत में निकला था और उस काफिले के सिर्फ 40 मुहाफिज थे, तो क्योंकि कोई जंग का इरादा नहीं था, ये जहन में रखिएगा कि जब हुजूर अलैहिस्सलाम मदीना मुनव्वरा से निकले अपने सहाबा के साथ तो जंग का दूर दूर तक तसव्वुर भी नहीं था, सिर्फ एक ऐसे काफिले को रोकना था जिसके 40 मुहाफिज थे और अपने ही लूटे गया माल वापस हासिल करना था। तो 40 मुहाफिजों पे मुश्तमिल काफिले को रोकने के लिए और अपना माल हासिल करने के लिए वापस 313 बहुत बड़ी तादाद थी, 313 बहुत बड़ी तादाद थी जिस काफिले के सिर्फ 40 मुहाफिज हैं उसके ताकुब के लिए और उसको रोकने के लिए 313 बहुत बड़ी तादाद थी। तो कोई जंगी सामान भी ज्यादा नहीं था, कोई ज्यादा तीर अंदाज भी नहीं थे, ज्यादा नेजेबाज भी नहीं थे, कोई ज्यादा जंगी सामान भी नहीं था, सिर्फ काफिले के ताकुब की नीयत से हुजूर अलैहिस्सलाम अपने 313 गुलामों के साथ मदीना मुनव्वरा से निकले। जब हुजूर अलैहिस्सलाम मदीना मुनव्वरा से निकले अबू सुफियान को खबर हो गई कि हुजूर अलैहिस्सलाम हमारे काफिले के ताकुब के लिए अपने 313 गुलामों के साथ, अपने कुछ गुलामों के साथ निकल चुके हैं और अपना लूटा गया माल जो हमने उन्हीं का लूटा है उसको वापस हासिल करने का इरादा रखते हैं, वापस हासिल करने का इरादा रखते हैं। अबू सुफियान ने मक्का में कासिद भेजा कि जाओ अबू जहल को बता दो, जाओ मक्का के सरदारों को बता दो कि हुजूर और अपने उनके सहाबा अपना माल वापस लेने के लिए निकल आए हैं, हमारे काफिले का ताकुब कर रहे हैं, अब अगर अपने माल बचा सकते हो तो बचा दो। उसने जाके जब मक्का में मुनादी की कि ये होने वाला है, अबू जहल को जब सारा मंजर पता चला कि इस तरह उनकी तो जंग की कोई तैयारी भी नहीं है, कोई उनके पास ज्यादा जंगी सामान भी नहीं है और इस वक्त कोई ज्यादा बड़ी फौज भी नहीं है, सहरा में अकेले हैं, चंद लोग हैं, सिर्फ 313 लोग हैं, ना ज्यादा जंगी सामान है, ना जंग की तैयारी है। अबू जहल ने कहा कि ये बेहतरीन मौका है, आओ हम निकलते हैं, उन पर हमला करते हैं और उनको जमी कर देते हैं। कहा इस वक्त तो हम उनको ऐसा सबक सिखा सकते हैं कि मुसलमानों की ऐसी कमर तोड़ेंगे कि दोबारा कभी वो सर नहीं उठा सकेंगे, दोबारा कभी वो सर नहीं उठा सकेंगे। उसने मक्का के दीगर सरदारों से मशवरा किया, बाद सरदारों ने कहा उनसे मुकाबला करना इतना आसान नहीं है और जंग के लिए ये मुनासिब वक्त भी नहीं है, हम नहीं जाएंगे। शैतान एक बुजुर्ग एक उम्र रसीदा शख्स की सूरत में, एक बाबे की सूरत में, उम्र रसीदा शख्स की सूरत में शैतान सुराका बिन मालिक की सूरत में, बूढ़े शख्स की सूरत में सामने आता है और कहता है तुम इतने मर्दाने अरब हो, तुम उनसे डर रहे हो जिनके पास ना कोई जंगी सामान है, ना कोई जंग की तैयारी है, इस वक्त सहरा में निहत्ते हैं, तुम लोग चलो, तुम्हारे पास इतना जंगी सामान है, इतनी कुवत है, इतनी ताकत है, जाओ सहराओं में वो इस वक्त है, उनको जाके जमीन कर दो, तुम्हारे लिए उन पर इस वक्त हमला करना क्या मुश्किल है। शैतान आपको पता है बड़ा मक्कार है, शैतान बड़ा मक्कार है, उसने ऐसे लफ्जों का जाल बिछाया कि वो सरदार जो राजी नहीं हो रहे थे वो भी राजी हुए और कम 950 बंदों पर मुश्तमिल 950 के तादाद में काफिला लश्कर मक्का से निकला उन 313 से बरसरे पैकार आने के लिए। 950 लोग, उन 313 में से बहुत थोड़े हैं जिनके पास तलवारें मौजूद हैं, बाकियों ने तो दरख्तों की टहनियां पकड़ी थी,
थी। बहुत थोड़े हैं जिनके पास घोड़े मौजूद हैं, बहुत थोड़े हैं जिनके पास जंगी सामान मौजूद है, उनमें से तो एक भी जंग की तैयारी से नहीं आया। और ये 950 लोगों में से हर एक जंगी तैयारी के साथ गया, हर एक जंगी सामान के साथ गया, हर एक जंगी जंग की नियत के साथ गया। जब ये मदीना, जब ये मक्का मुकरमा से निकले, जब ये मक्का से निकले बदर के मकाम के करीब पहुंचे तो हुजूर अलैहिस्सलाम को इसकी खबर हो गई कि मक्का से 1000 के करीब लोगों का लश्कर आ रहा है हमसे बरसरे पैकार आने के लिए। हुजूर ने अपने सहाबा को मुखातब किया और कहा, तुम लोगों ने मेरा बहुत साथ दिया, तुम यहां तक आए लेकिन क्योंकि तुम लोग घर बता के नहीं आए, तुम लोग जंग की तैयारी से नहीं आए, तुम में से यहां से जो वापस जाना चाहता है चला जाए, मुझे उससे कोई गिला नहीं होगा, मुझे उससे कोई गिला नहीं होगा, जो वापस जाना चाहता है वो जा सकता है। हजरत सिद्दीक अकबर उठे, हजरत उमर फारूक उठे और हजरत साद उठे, कहा या रसूल अल्लाह, हम बनी इसराइल के उन लोगों जैसे नहीं हैं जिन्होंने अपने नबी हजरत मूसा से कहा था तुम और तुम्हारा रब जंग करो, हम घरों में बैठेंगे। या रसूल अल्लाह, हम तो आपके नाम पे जान कुर्बान करना अपनी सआदत समझते हैं। या रसूल अल्लाह, यह तो अल्लाह की रजा की खातिर गजवा है ना, अगर आप हमें वैसे हुक्म करें कि समंदरों में छलांग मार दो, हम मुड़ के पीछे नहीं देखेंगे, समंदरों में छलांग मार देंगे। या रसूल अल्लाह, हम आपको छोड़ के चले जाए यह मुमकिन नहीं है, हम आपके साथ रहेंगे और अपनी जानें आप पे कुर्बान करेंगे। हुजूर अलैहिस्सलाम बदर के मकाम पे पहुंचे, हुजूर ने सहाबा से फरमाया सो जाओ, आसमान से बारिश बरसी, ठंडी हवा चली अल्लाह की जानिब से ताकि हुजूर के गुलाम रात को आराम कर ले। हुजूर के गुलाम सो रहे हैं और सिद्दीक अकबर कहते हैं कि हुजूर सजदा रेज हैं। सिद्दीक अकबर कहते हैं कि हुजूर इतना रो रहे हैं कि मेरा दिल फट रहा है। सिद्दीक अकबर कह रहे हैं मैंने हुजूर को आज से पहले इतना रोते नहीं देखा, हुजूर ज़ारो कतार रो रहे हैं। सिद्दीक अकबर ने कहा या रसूल अल्लाह, बस कीजिए, आप ऐसे ना कीजिए, आपको ऐसे रोते हम नहीं देख सकते लेकिन हुजूर रोए जा रहे हैं। सिद्दीक अकबर कहते हैं मेरी हिम्मत नहीं हो रही थी लेकिन मैंने बड़ी हिम्मत करके फिर अर्ज की या रसूल अल्लाह, आप ऐसे मत रोए, हमसे देखा नहीं जा रहा। लेकिन सिद्दीक अकबर कहते हैं हुजूर उस रात सजदे में है, सजदे से सर नहीं उठा रहे और ज़ारो कतार रोए जा रहे हैं। और आप जानते हैं अल्फाज क्या है हुजूर की जुबान पर, हुजूर ये दुआ कर रहे हैं या अल्लाह, मैंने ताइफ में पत्थर खा के ये दीन की खिदमत की है, मैंने लोगों को ताइफ में पत्थर खा के तैयार किया है, मक्का में कांटों पे चल चल के मैंने लोगों को तैयार किया है, मक्का में ओजड़ी डाली जाती थी वहां पर मैंने उस पे सबर करके इन लोगों को तैयार किया है, या अल्लाह शब अभी तालिब के दिनों की सख्तियों पे सबर करके मैंने लोगों को तैयार किया है, या अल्लाह मेरी कुल उम्र की कमाई ये 300 लोग है, ये 313 लोग मेरी कुल उम्र की कमाई है, या अल्लाह मैं ये नहीं कहता कि मुझे बचा ले, या अल्लाह मैं ये नहीं कहता कि इन्हें बचा ले, लेकिन या अल्लाह मैं इतना जरूर कहता हूं कि अगर आज ये काफिर इन 313 पे गालिब आ गए ना तो कयामत तक तुझे रब कहने वाला दुनिया पे बाकी कोई नहीं रहेगा, कयामत तक जमीन पे कोई तेरी इबादत करने वाला बाकी नहीं रहेगा। हुजूर रो रो के यार्ज कर रहे हैं। सिद्दीक अकबर कहते हैं अचानक हुजूर ने सर उठाया तो हुजूर मुस्कुरा रहे थे। हुजूर ने फरमाया मुबारक हो, अल्लाह ने मुझसे वादा किया है कि सुबह आसमान से मलाइका उतरेंगे, हमारी मदद करेंगे और अल्लाह हमें फतह अता फरमाएगा। और वो देखो जिब्रील जर्द रंग का इमामा बांधे, हजार मलाइका की फौज के साथ, हजार मलाइका की फौज के साथ घोड़े की रकाब थामे जमीन और आसमान के दरमियान हाजिर है। सुबह ये उतर के हमारे साथ जंग लड़ेंगे, सुबह ये उतर के हमारे साथ जंग लड़ेंगे। और याद रखना उमैर अबू जहल का एक सिपाही था, उसका अबू जहल ने भेजा कि जाओ जरा मंजर तो देख के आओ। उसने कहा उनके पास तो सिर्फ 2 घोड़े हैं, 70 ऊंट हैं, 313 लोग हैं, वो तो इतने हैं कि 303 ऊंट भी दिए जाएं तो उनके खाने के लिए बहुत होंगे। अबू जहल ने कहा अपने सरदारों से कि सुनो जरा उमैर की रिपोर्ट कितनी हौसला अफजा है, सुबह जंग की तो नौबत ही नहीं आएगी, रस्सियां तैयार करो, हम इनको रस्सियों से बांध के मक्का ले जाएंगे और काबे की दीवार से बांध देंगे और कहेंगे ये वो लोग हैं जो नए दीन की बात करते थे, जो हमारे खुदाओं की मुखालफत करेगा उसका यह हाल होगा। उमैर ने कहा सरदारान कुरैश और मक्के के सरदारों, इतना तकब्बर अच्छा नहीं है, मैं अपनी आंखों से देख के आया हूँ मदीने की ऊंटनियां तुम्हारी मौतें अपनी पुश्तों पर उठा के लाई है, जब वो इतनी बड़ी कुआ देख के नहीं घबराए तो ये यकीन रखना वो तब तक नहीं मरेंगे जब तक तुम में से एक एक का काम तमाम नहीं कर लेते, तुम में से एक एक का काम तमाम नहीं कर लेते। सुबह जंग का आगाज होता है, सूरह अनफाल में भी मौजूद है, मलाइका जमीन पर उतरते हैं, 1000 के करीब मलाइका जमीन पर उतरते हैं, जंग शुरू हुई। सहाबा कहते हैं या रसूल अल्लाह, कुफार घोड़ों से गिर रहे हैं लेकिन गिराने वाला नहीं दिखता, उनकी गर्द
गर्दनें कट रही हैं लेकिन काटने वाला नहीं दिखता। हुजूर ने फरमाया अल्हम्दुलिल्लाह आसमान से मलाइका उतर आए हैं तो ग़ज़वा बदर में हमारी मदद कर रहे हैं। सुराका बिन मालिक की शक्ल में, एक बाबे की शक्ल में जो शैतान आया था, देखा गया तो वो भाग रहा है। एक सरदार ने आवाज मारी, ओ बाबे सानू फंसा के खुद कितने नस रहा है, हमें फंसा के खुद कहां भाग रहा है। कहा जो मैं देख रहा हूं वो तुम नहीं देख रहे, मैं जो नजर आ रहा है अब तुम्हारी शिकस्त और मौत के सिवा तुम्हारे मुकद्दर में और कुछ नहीं है, तुम्हारे मुकद्दर में और कुछ नहीं है। हजरत अली फरमाते हैं हम सब तो गजवा कर रहे थे, हमने देखा कि एक शख्सियत ऐसी है जो सबसे आगे खुद को पार के सफों में घुस के लड़ रहे हैं और हमला कर रहे हैं, बड़ी जवान मर्दी से लड़ रहे हैं। और हजरत अली कहते हैं वो कोई और नहीं था, वो खुद आमिना के लाल थे, वो खुद आमिना के लाल थे जो सबसे आगे कुफार की सफों में घुस के हमला कर रहे थे, तो सबसे ज्यादा जवान मर्दी से लड़ रहे थे, वो खुद सैयदा फातिमा के बाबा थे, वो खुद सैयदा फातिमा के बाबा थे। याद रखिएगा हुजूर अलैहि सलाम के दीन को ऐसी पता हुई कि काफिर भाग गए, अबू जहल फिर नार हो गया, उतबा और शैबा वासिले जहन्नम हुए, उनके बड़े बड़े सरदार वासिले जहन्नम हुए, उनकी लाशों को कुएं में डाला गया। और हुजूर ने खिताब फरमाया ओ अबू जहल, ओ उतबा और शैबा, क्या तुमने मेरे रब के फैसले को सच्चा न पाया? देख लो बातिल चाहे जितनी ताकत और कसरत में भी क्यों ना हो वो कभी हक पे गालिब नहीं आ सकता। जा अल हक व ज़हक अल बातिल इन्नल बातिल काना ज़हूका। अल्लाह की रहमत है शान रमज़ान।